Okay, shall we start? Has everybody joined? Yes, loss of one investment can be compensated from the profit of other investments. The loss of one investment can be compensated from the profit of other investments. Okay, that is known as diversification. That will help you lower your risk. Okay, affordability. Now, what do you mean by affordability? Affordability means, see, mutual funds na invest karna bahut easy hota hai. Matlab aapna SIP mein bhi le sakte hai. Aapko pehle sem 3 mein bhi aapne sikha hoga SIP kya hota hai, systematic investment. क्या कहते हैं उसे, एस आई पी का फुल फॉर्म होता है ना, मंथली जिसमें आप लोग पे करते हो. हाँ, सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान होता है शायद, है ना? हाँ जी, प्लान होता है. तो उसमें क्या करते हो आप, एवरी मंथ कुछ कुछ छोटा छोटा अमाउंट पे कर सकते हैं, 2000, 1000 एज पर योर कन्वीनियंस. जितना आप अफोर्ड कर सकते हैं ना, उस हिसाब से म्यूचुअल फंड्स को इन्वेस्ट कर सकते हैं. ठीक है, तो इसीलिए बोला गया है अफोर्डेबिलिटी. Liquidity, whenever you want, it can be easily redeemed at any time. At any point of time, if you want cash, if you want to convert those mutual fund into cash, can be redeemed at any time. Okay, so mutual fund investors can easily redeem their shares at any time for current net assets value, net, jise kehte hain NAV, net annual value, plus any redemption fees. I mean, they will have to look at NAV, what is the value in the market, plus what is the redemption fees they will have to pay, because they will have to pay to a portfolio manager also. So what returns they finally earn, वो देखकर आप उसको redeem कर सकते हो. ठीक है ना? कोई भी ये थोड़ी चाहेगा कि मुझे नुकसान हो जाए. तो market अगर नीचे होगा तो better आप अपने पैसे ना निकाले, थोड़ा time रुक जाए. ठीक है, तो market अच्छा role play कर रहा है, then you can sell off your mutual funds, redeem it out, and then you can convert it in cash very easily. Features of mutual funds. Ab mobilize, dekho, first feature hai mobilizing small savings. Small savings can be mobilized, means you have very small savings. Okay, so monthly you can invest in that particular mutual fund going into the form of SIP. theek hai, आप शेयर्स में इन्वेस्ट कर सकते हो, बॉन्ड्स में इन्वेस्ट कर सकते हो, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में इन्वेस्टमेंट कर सकते हो. ठीक है, जिसमें से रिटर्न्स अर्न हो सकते हैं. छोटी सी सेविंग्स है, बेशक 2 लाख की है, लेकिन आप सिर्फ 2 लाख इन्वेस्ट नहीं होता है, म्यूचुअल फंड में 30 लाख 40 लाख करोड़ों में इन्वेस्टमेंट होती है. तो आपका 2 लाख, किसी और का 5 लाख, किसी और का 3 लाख करके ही तो 20 लाख 30 लाख का पूल बनता है ना. आई बात समझ में? तो बड़ा अमाउंट होता तो रिटर्न भी बड़े मिलते हैं. ठीक है, तो आपके पास बेशक 2 लाख हैं, लेकिन आप फिर भी म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्ट कर सकते हो. ठीक है, नेक्स्ट इज इन्वेस्टमेंट वेन्यू. इट हैज अ कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ चूजिंग डिफरेंट ऑप्शंस ऑफ इन्वेस्टमेंट्स फॉर इन्वेस्टमेंट एसेट्स, लाइक वॉट इन्वेस्टमेंट एसेट यू वॉन्ट टू इन्वेस्ट इन. You have an option. There are different investment avenues, okay, in which you can invest and maximize your returns. There are different assets in which you can invest and maximize your returns. Professional management. Now see, you don't know where to invest my money. Okay, you don't know कि हमको अपना पैसा कहाँ पे invest करना चाहिए. हमें तो जानकारी नहीं है, तो इसीलिए हम किसी एक्सपर्ट की हेल्प लेते हैं. अब वो एक्सपर्ट को पता है मार्केट की हर सिचुएशन के बारे में. ठीक है, कौन से टाइम पे इन्वेस्ट करना चाहिए, कौन सी कंपनी के पोर्टफोलियो में इन्वेस्ट करना चाहिए, है ना? तो हमको प्रोफेशनल मैनेजमेंट मिलती है, एक्सपर्ट गाइडेंस मिलता है. डाइवर्सिफाइड इन्वेस्टमेंट. नाउ माय मनी इज डाइवर्सिफाइड, इट इज नॉट एलोकेटेड, इट इज नॉट पुट इनटू वन टाइप ऑफ सिक्योरिटी, इट इज allocated to different securities of different companies. Therefore, a loss from single unit will be compensated from profit of different investments.
समझ में आया? इसको कहते हैं डाइवर्सिफाइड इन्वेस्टमेंट, मतलब रिस्क कम हो जाते हैं डाइवर्सिफिकेशन की वजह से। मैम आवाज ब्रेक हो रहा है। नेक्स्ट वी हैव बेटर लिक्विडिटी, अगेन सेम पॉइंट। बेटर लिक्विडिटी मींस एट एनी पॉइंट ऑफ टाइम इफ आई वांट टू कन्वर्ट माय म्यूचुअल फंड्स इनटू कैश आई कैन रिडीम इट ऑफ एंड अर्न माय मनी फ्रॉम दैट पर्टिकुलर म्यूचुअल फंड। ओके, सो दैट इज बेटर लिक्विडिटी। इट हैज अ बेटर लिक्विडिटी एट एनी पॉइंट ऑफ टाइम आई कैन कन्वर्ट इट इनटू कैश। सो इट इज अ इट हैज अ हाई एंड ईजी लिक्विडिटी वेन एवर आई नीड कैश। आया समझ में? रिड्यूस्ड रिस्क बिकॉज देर इज अ डाइवर्सिफिकेशन, बिकॉज देर इज अ लिक्विडिटी ऑप्शन, एंड बिकॉज द ट्रांजेक्शन कॉस्ट इज लो, देयर फोर द रिस्क इज लेस, द रिस्क इज मिनिमम। ओके, डिड यू अंडरस्टैंड दिस पार्ट? नेक्स्ट वी हैव इन्वेस्टमेंट प्रोटेक्शन। नाउ व्हाई वी हैव इन्वेस्टमेंट प्रोटेक्शन? बिकॉज म्यूचुअल फंड्स आर रेगुलेटेड बाय सेबी, सो समबडी इज देयर टू लुक आफ्टर द रेगुलेशन, द रूल्स एंड पावर्स लेट डाउन फॉर द कंपनीज हु आर रनिंग अंडर म्यूचुअल फंड एक्ट। ओके, सो समबडी इज देयर टू लुक आफ्टर देम, सो देयर देयर विल बी गाइडलाइंस दैट कंपनीज फॉलोज फॉर इन्वेस्टमेंट ऑफ द ऑफ लाइक पीपल हु कम एंड इन्वेस्ट इन देयर मनी थ्रू म्यूचुअल फंड्स। So they are protected because there is somebody to look after them. Okay, somebody is there to look after the working of the companies of mutual funds. So, मतलब illegal activities में वो involved नहीं हो सकते, है ना? और कुछ भी ऐसा नहीं कर सकते जो rules and regulations के बाहर जाता है. Therefore, they are bound up with the rules and regulations stated by regulatory agency known as SEBI. आया समझ में? Next, switching facility. You have a switching. Yes, you can switch from closed-ended to open-ended, from growth to hybrid securities, from equity to debt. You have an option to switch. Suppose you have invested in equity market and you want to shift in debt market, you can. Suppose you want to shift in hybrid market. Ma'am, awaaz break ho rahi hai aapki. Okay. So next we have switching facility. अब यहाँ पे आपकी आवाज, सॉरी मेरी आवाज कट रही थी ना, फिर से रिपीट करती हूँ। स्विचिंग फैसिलिटी मतलब आप अपने म्यूचुअल फंड का स्विच कर सकते हैं कभी भी स्कीम। समझो आपने इक्विटी में इन्वेस्ट किया था तो आप डेट में स्विच कर सकते हैं, आपने डेट में इन्वेस्ट किया था तो हाइब्रिड सिक्योरिटीज में स्विच कर सकते हैं, प्राइवेट से गवर्नमेंट में स्विच कर